सम्यक् प्रणम्य जिन पाद युगम युगादा वालंबनम भव जले पतिताम जनानाम। झुके हुए भक्त देवों के मुकुट, जड़ित मणियों की प्रथा को प्रकाशित करने वाले, पाप रूपी अंधकार के समूह को नष्ट करने वाले, कर्म युग के आरंभ में संसार समुद्र में डूबते हुए प्राणियों के लिए आलंबन यानी सहारा, भूत जिनेंद्र देव के चरण युगल को मन वचन काय से प्रणाम करके मैं उनकी स्तुति करूंगा। तई जगत तई चित अरई रुदारई तोते के लाहे मपितम प्रथमम जिनेन्द्रम। संपूर्ण श्रुत ज्ञान से उत्पन्न हुई बुद्धि की कुशलता से इंद्रों के द्वारा तीन लोक के मन को हरने वाले गंभीर स्तोत्रों के द्वारा जिनकी स्तुति की गई है, उन आदिनाथ जिनेन्द्र की निश्चय ही मैं भी स्तुति करूंगा। विबुधार्चित पाद पीठ तो तुम समोद्यत मतिर्विगत त्रपोहम। वालम विहाय जल संस्थित मिंदु बिंब मन्या का इच्छति जनाशय सागृहीतुम। देवों के द्वारा पूजित है सिंहासन जिनका, ऐसे हे जिनेंद्र मैं बुद्धि रहित होते हुए भी निर्लज्ज होकर स्तुति करने के लिए तत्पर हुआ हूं, क्योंकि जल में स्थित चंद्रमा के प्रतिबिंब को बालक को छोड़कर दूसरा कौन मनुष्य सहसा पकड़ने की इच्छा करेगा, अर्थात कोई नहीं। शशांक कांतान अस्ते क्षमः सुर गुरु प्रतिमोपि बुद्ध्या। कल्पांत काल पविनोधत नाग चक्रम कोवातरी तुमल मंबु निधिम भुजाभ्याम। हे गुणों के भंडार, आपके चंद्रमा के समान सुंदर गुणों को कहने के लिए बृहस्पति के सदृश भी कौन पुरुष समर्थ है, अर्थात कोई नहीं। अथवा प्रलय काल की वायु के द्वारा प्रचंड मगरमच्छों का समूह, जिसमें ऐसे समुद्र को भुजाओं के द्वारा तैरने के लिए कौन समर्थ है, अर्थात कोई नहीं। वसान मुनीश कर्तुम स्तुवं विगत शक्तिरपि प्रवर्तः। प्रीत्यात्म वीर्यम विचार्य मृगो मृगेन्द्रम नावेति किं निज शिशो परिपालनार्थम। हे मुनीश, तथापि शक्ति रहित होता हुआ भी मैं अल्पज्ञ भक्तिवश आपकी स्तुति करने को तैयार हुआ हूं। हरिणी अपनी शक्ति का विचार ना कर प्रीतिवश अपने शिशु की रक्षा के लिए क्या सिंह के सामने नहीं जाती, अर्थात जाती है। अल्प श्रुतम श्रुतवतां परिहास धाम त्वद्भक्तिरेव मुखरी कुरुते बलान्मा। यत्को किला किल मदौ मदरम विरौति तच्चाम्र चारु कलिकान किरई कहे तू। विद्वानों की हंसी के पात्र मुझ
अल्पज्ञानी को आपकी भक्ति ही बोलने को विवश करती है। बसंत ऋतु में कोयल जो मधुर शब्द करती है, उसमें निश्चय से आम्रकलिका ही एकमात्र कारण है। त्वत्संस्तुवेन भवसन्ततिसान्निबद्धं पापं क्षणात् क्षमुपेति शरीरे भाजाम्। अक्रांतिलोक मलिनीलमसि सुमासु सूर्यांश भिन्नमिव सार्वरमन्दिकारम्। आपकी स्तुति से प्राणियों के अनेक जन्मों में बांधे गए पाप कर्म क्षण भर में नष्ट हो जाते हैं। जैसे संपूर्ण लोक में व्याप्त रात्रि का अंधकार सूर्य की किरणों से क्षण भर में छिन्न भिन्न हो जाता है। चेतो हरे सति सतां नलिनी दलेषु मुक्ता फलद्युतिमुपैति ननूदि बिंदु। हे स्वामिन, ऐसा मानकर मुझ मंद बुद्धि के द्वारा भी आपका ये स्तवन प्रारंभ किया जाता है, जो आपके प्रभाव से सज्जनों के चित्त को हरेगा। निश्चय से पानी की बूंद कमलिनी के पत्तों पर मोती के समान शोभा को प्राप्त करती है। आस्तां तवास्ति वनमास्ति समस्ति दोषं त्वत्सङ्घापि जगतां दुरितानि हन्ति। तुरे सहस्रकिरणा कुरुते प्रवैव पद्माकरे सुजलि जाने विकासि भांजी। संपूर्ण दोषों से रहित आपका स्तवन तो दूर, आपकी पवित्र कथा भी प्राणियों के पापों का नाश कर देती है। जैसे सूर्य तो दूर, उसकी प्रभा ही सरोवर में कमलों को विकसित कर देती है। श्रुतं ययेनात्म समं करोति। हे जगत के भूषण, हे प्राणियों के नाथ, सत्य गुणों के द्वारा आपकी स्तुति करने वाले पुरुष पृथ्वी पर यदि आपके समान हो जाते हैं तो इनमें अधिक आश्चर्य नहीं है, क्योंकि उस स्वामी से क्या प्रयोजन जो इस लोक में अपने अधीन पुरुषों को संपत्ति के द्वारा अपने समान नहीं कर लेता। दृष्ट्वा भवन्तमनिमेष विलोकनीयं नान्यत्रितोषमुपयाति जनास्य चक्षु। पीत्वा पयाससि करद्युतिदुग्ध सिन्धो क्षारं जलं जलनिधेरसितुं कएचित्। हे अभिमेष दर्शनीय प्रभु, आपके दर्शन के पश्चात मनुष्यों के नेत्र अन्यत्र संतोष को प्राप्त नहीं होते। चंद्र कीर्ति के समान निर्मल क्षीर समुद्र के जल को पीकर कौन पुरुष समुद्र के खारे पानी को पीना चाहेगा? अर्थात कोई नहीं।